सियावर रामचंद्र की जय। कि जय लगी कहे पुराण श्रुति, एक एक सब जाग। बार सहस्त्र सहस्त्र नृपे, किए सहते अनुराग। वेद और पुराणों में जितने प्रकार के यज्ञ कहे गए हैं, राजा ने एक एक करके उन सब यज्ञों को प्रेम सहित हजार बार किया। के हृदय न कछु फल अनुसंधाना, भूप विवेकी परम सुजाना। करई जे धर्म करम मन बानी, वासुदेव अर्पित नृपुगानी। राजा के हृदय में किसी फल की टोह कामना ना थी। राजा बड़ा ही बुद्धिमान और ज्ञानी था। वह ज्ञानी राजा धर्म कर्म मन और वाणी से जो कुछ भी धर्म करता था, उस भगवान वासुदेव को अर्पित करके करता था। कि चढ़ बरबाजी बारे के राजा, मृगिया कर सब साजी समाजा। विंध्याचल गंभीर बन गयो, मृग पुनीत बहुमारत भयो। एक बार वह राजा एक अच्छे घोड़े पर सवार होकर शिकार का सब सामान सजाकर विंध्याचल के घने जंगल में गया और वहां उसने बहुत से उत्तम हिरण मारे। कि फेरत बे पहने न पे दीखे बड़ाहू, जनु बने दोरे सही ग्रह राहू। बड़े विधुनाही समात मुख माही, मनहु क्रोध बस्यो गेल तिनाही। राजा ने वन में फिरते हुए एक सुअर को देखा। दांतों के कारण वह ऐसा दिख पड़ता था मानो चंद्रमा को ग्रस का मुंह में पकड़कर राहु वन में आ गिरा छिपा हो। चंद्रमा बड़ा होने से उसके मुंह में समाता नहीं है और मानो क्रोधवश उसे उगलता नहीं है। कि कोल कराल दसन छवि गाई, तनु विशाल पीवर अधिकाई। घुरु घुराते है आरों पाए, चकित बिलोकत कान उठाए। यह तो शुअर के भयानक दांतों की शोभा कही गई है। इधर उसका शरीर भी बहुत विशाल और मोटा था। घोड़े की आहट पाकर वह घुघराता हुआ कान उठाए चौकन्ना होकर देख रहा था। कि नील महीधर से कर समय, देखी विशाल बराऊ। चपरी चले है सुटकी नृपे, हाँ कि न हो बाहु। नील पर्वत के शिखर के समान विशाल शरीर वाले उस सुअर को देखकर राजा घोड़े की चाबुक लगाकर तेजी से चला और उसने सुअर को ललकारा कि अब तेरा बचाव नहीं हो सकता। कि आवते देखी अधे रावो बाजी, चले बड़ाए मरोते गति भाजी। तुरंत कीन न पोसर संधाना, मही मिली गया बेलोकत बाना। अधिक शब्द करते हुए घोड़े को अपनी तरफ आता देखकर सुअर पवन वेग से भाग चला। राजा ने तुरंत ही बाण को धनुष पर चढ़ाया। सुअर बाण को देखते ही धरती में दुबक गया। तक तक तीर मही से चलावा, करी चले सुअर शरीर बचावा। प्रगटते दौड़ते जाए मृग भागा, ऋष बस भूप चले संग लागा। राजा तक तक कर तीर चलाता है, परंतु सुअर छल करके शरीर को बचाता जाता है। वह पशु कभी प्रकट होता और कभी छिपता हुआ भागा जाता था और राजा भी क्रोध के बस उसके साथ पीछे लगा चला जाता था। गयऊँ दूरी घन गहन बड़ाहूँ, जह नाहिन गज बाज निबाहूँ। अति अकेले बन बेपुल कलेसु, तदपि न मृग मग तजई नरेसु। सुअर बहुत दूर ऐसे घने जंगल में चला गया जहाँ हाथी घोड़े का निवाह गम नहीं था। राजा बिल्कुल अकेला था और वन में कलेश भी बहुत था। फिर भी राजा ने उस पशु का पीछा नहीं छोड़ा। कोल बेलो के भूपे बड़े धीरा, भागी पैठे गोरे गिरी गोरा गंभीरा। अगम देखी न पोअति पछिताही, फिर महावन पर भुलाई। राजा को बड़ा धैर्यवान देखकर सुअर भागकर पहाड़ी की एक गहरी गुफा में जा घुसा। उसने जाना कठिन देखकर राजा को बहुत पछताकर लौटना पड़ा, पर उस घोर वन में वह रास्ता भूल गया। खेद खिन्न क्षोध त्रसित राजा बाजी समेत,
खोजत व्याकुल सरित सरे, जल बिनु भयउ अचेत, सियावर रामचंद्र की जय। बहुत परिश्रम करने से थका हुआ और घोड़े समेत भूख प्यास से व्याकुल राजा नदी तालाब खोजता खोजता पानी बिना बेहाल हो गया। सियावर रामचंद्र की जय। तो आप सभी श्रोतागण और रामायण के स्वयं पढ़ने वाले सभी मेरे हिंदुस्तानी और सनातनी सभी संत जनों को मेरा सादर प्रणाम। आप सभी से विनम्र अनुरोध है कि आप सुनते और पढ़ते तो हैं ही, साथ में आप सभी एक दो व्यक्तियों को और रामायण के लिए प्रेरित करें, जिससे अपना हिंदुत्व के लिए और राष्ट्र हित में कार्य हो सके। जय श्री राम।